माय डियर फ्रेंड, आज हम ये जानेंगे कि तत्काल टिकट 10 से 15 सेकंड में किस तरीके से बुक कर सकते हैं। इसके लिए हमें गूगल क्रोम ब्राउज़र की मदद लेनी होगी। हम सर्वप्रथम डेस्कटॉप पे जाके गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे और इसके एड्रेस बार में www.google.com लिखकर एंटर प्रेस करेंगे। अब आप देख रहे हैं आपके सामने ये गूगल का ब्राउज़र पेज ओपन हो गया है। अब हम यहाँ पर इसके सर्च बार में लिखेंगे तत्काल टिकट नाउ। जैसे हम तत्काल टिकट नाउ लिखने के बाद एंटर प्रेस करते हैं तो हमारे सामने एक लिंक ओपन होती है जिस पे लिखा हुआ है तत्काल टिकट नाउ क्रोम वेब स्टोर। इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम इस लिंक पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक पेज ओपन होगा। इस पेज पर हम ऐड टू क्रोम पर क्लिक करेंगे। ऐड टू क्रोम जो आपके राइट साइड में शो हो रहा है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो आपके गूगल क्रोम ब्राउज़र के राइट साइड में तत्काल नाउ का एक आइकन ओपन हो जाएगा। अब हम गूगल क्रोम ब्राउज़र को दोबारा ओपन करते हैं। जिस तारीख पे भी हमको जाना है या तत्काल टिकट बुक करनी है उसकी इन्फॉर्मेशन हम पहले से इसमें फिल कर देंगे। जैसे ही हमने इस आइकन पे क्लिक किया आप देख रहे हैं हमारे सामने लिखा हुआ आ रहा है ऐड टिकट। ऐड टिकट पे गए, हमने यहाँ पर अपनी IRCTC की आईडी क्रिएट मतलब जो हमने पहले बना रखी है IRCTC पर वो आईडी और पासवर्ड इसमें हमने इंसर्ट किया। मैंने अपनी आईडी और उसका जो पासवर्ड है वो इंसर्ट किया है। इसके बाद हमें किस स्टेशन से कहाँ की ओर जाना है वो इंसर्ट करना होगा। मेरे को जैसे ग्वालियर से न्यू दिल्ली जाना है तो मैंने ग्वालियर टू NDLS लिखा। फ्रॉम स्टेशन ग्वालियर डेस्टिनेशन में न्यू दिल्ली। किस डेट को जाना है, मान लीजिए मेरे को 18 को जाना है तो 18, 19 को जाना है तो 19। जो भी कोटा है, मान लीजिए तत्काल करना है, जनरल करना है, लेट, जो भी कोटा आप इसमें सेलेक्ट करें। मैंने यहाँ जनरल इसलिए कर दिया क्योंकि मैंने आज की तारीख इसमें सेलेक्ट करी है। ट्रेन नंबर जानने के लिए हमें जिस ट्रेन से जाना है उसके लिए हमने erail.in की मदद ली। erail.in में मैंने ये पहले से इंसर्ट कर रखा है तो उसने मेरे को सभी ट्रेनों का विवरण शो कर दिया है। मान लीजिए मेरे को 12,615 ग्रांड रैंक से जाना है तो मैंने यहाँ पर इंसर्ट करी 12,615। इसके बाद स्लीपर क्लास से जाना है कि AC से मैंने सेकेंड AC सिलेक्ट किया। कस्टमर का नाम दिया, एज इंसर्ट करी, लोअर सीट चाहिए इनको। इसके बाद मैंने मोबाइल नंबर डाला। इसके बाद मैंने पेमेंट डिटेल के लिए डिटेल सिलेक्ट करी, जिस भी बैंक का है, कार्ड का नंबर डाला। फिर जो भी उसकी इन्फॉर्मेशन है वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मैंने दी। ये कार्ड विवरण देने के बाद मैंने सेव बुक नाउ पे क्लिक किया। अब मेरा ये विवरण सेव हो चुका है। आज की तारीख पर या जब भी आपको टिकट बुक करनी है उससे 2 मिनट पहले आपने ये ब्राउज़र ओपन किया और आप देख रहे हैं राइट साइड में ये एक आइकन आ रहा है जिस पे लिखा है तत्काल नाउ। क्लिक कीजिए। इधर पर आपकी टिकट का विवरण जो आपने पहले भर रखा था वो शो हो गया। बुक नाउ पे क्लिक किया। बुक नाउ पे आपने देखा कि यहाँ पर एक कैप्चा मांग रहा है, वो हमने कैप्चा दिया। अब देखिए आपका विवरण पहले से पूरा फिल होकर आ चुका है। आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल पेमेंट कीजिए और आपका टिकट बुक ना हो। धन्यवाद। आपने अभी तक यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो विवेक सारस्वत चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने टिकट को बुक करें। धन्यवाद। विवेक चैनल देखने के लिए धन्यवाद। आप आगे भी इस तरीके से न्यू चैनल देखते रहें, इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के का फ़ायदा आपको ये होगा कि आपको नए से नए लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलेंगे। जो भी हो रहा है, यही नहीं, आपको हम रोज़ का कुछ ना कुछ नया सिखाएंगे। धन्यवाद।